आई गाइस मैं जाना अभी देखता हूँ ये अंकल जी क्या कर रहे हैं। हाँ अंकल जी क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हो? तुम कौन होते हो पूछने वाले? ऐसे पूछ रहा हूँ क्या कर रहे हो? चक्का साफ कर रहे। चक्का साफ कर दिए जंगल में? तो कहीं करूँ उससे क्या लेना देना है? नहीं तो घर में करना चाहिए ना, घर में साफ करके निकलो। तेरे को क्या लेना है? नहीं ऐसे ही पूछ रहा था, भोसड़ी वाले तुमको क्या पता? क्या कर